ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੀ ਹਰ ਗਤੀਵਿਧੀ ਅਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਅਖੰਡ ਬਾਣੀ ਅਤੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਵਾਸਤੇ ਬੈਲ ਨੂੰ ਰਿੰਗ ਕਰੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰ ਪਿਆਰਿਓ, ਐਨਜੀਟੀ ਦੀ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਟੀਮ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦੌਰੇ ਤੇ ਹੈ, ਜੋ ਨੈਸ਼ਨਲ ਗ੍ਰੀਨ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਦੇ ਤਹਿਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਜਲ ਸਰੋਤਾਂ ਦਾ ਸਮੀਖਣ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਟੀਮ ਨੇ ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਪੂਰਥਲਾ, ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਲੋਧੀ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਪੂਰਥਲਾ ਦੇ ਕਾਲ ਸੰਗਿਆਨ ਡਰੇਨ ਦੀ ਬਦਹਾਲੀ, ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਲੋਧੀ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਅਤੇ ਦੇਹਾਤੀ ਸੀਵਰੇਜ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪਲਾਂਟਾਂ ਦੀ ਖਸਤਾ ਹਾਲਤ ਦੇਖ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਇਸ ਟੀਮ ਨੇ ਸੀਚੇਵਾਲ ਪਿੰਡ ਦਾ ਵੀ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ। ਐਨਜੀਟੀ ਮੈਂਬਰ ਅਤੇ ਵਾਤਾਵਰਣ ਪ੍ਰੇਮੀ ਸੰਤ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸੀਚੇਵਾਲ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਚੇਵਾਲ ਮਾਡਲ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪਲਾਂਟ ਦਾ ਵੀ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਾਲੀ ਬੇਈ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਨਿਰਮਲ ਕੁਟੀਆ ਤੱਕ ਸੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਐਨਜੀਟੀ ਵੱਲੋਂ ਦੌਰੇ ਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਮੁਤਾਬਕ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹਾਲਤ ਬਹੁਤ ਬਦਤਰ ਹੈ। ਫਿਰ ਗੱਲ ਚਾਹੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਬੁੱਢੇ ਨਾਲੇ ਦੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਕੁਦਰਤੀ ਸਰੋਤਾਂ ਦੀ, ਤੇ ਐਨਜੀਟੀ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਦੱਸਿਆ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਸਰੋਤਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ ਦੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਟਕਾਰ ਲਗਾਉਂਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਹਾਲਾਤ ਨਹੀਂ ਸੁਧਾਰੇ ਗਏ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਉੱਤੇ ਕੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਪਵੇ। ਇਸ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਉੱਤੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨਿਗਮ ਕਮੇਟੀ ਪ੍ਰੀਤਮਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਵਾਤਾਵਰਣ ਪ੍ਰੇਮੀ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸੀਚੇਵਾਲ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਆਓ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ। ਦੇਖੀਏ, ਹਮਨੇ ਵਿਜਿਟ ਕੀਆ ਕਿ ਸੋ ਪੋਲੂਸ਼ਨ ਜੋ ਗੰਗਰ ਕਾ ਅਭੀ ਸਤਲੁਜ ਔਰ ਬਿਆਸ ਪਰ ਹਮਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਔਰ ਸੋਲਿਡ ਵੇਸਟ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੋ ਉਸਮੇ ਕੋਈ ਸੈਟਿਸਫੈਕਟਰੀ ਸਟੇਟ ਆਫ ਅਫੇਅਰਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਾਮ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਹਮੇ ਜੋ ਸਾਰਾ ਦੇਖਿਆ, ਜੀ ਸਿੰਘਾ ਨਾਲਾ, ਕਾਲਾ ਸਿੰਘਾ ਔਰ ਬੁੱਢਾ ਨਾਲਾ ਕੀ ਜੋ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ, ਗੰਗਰ ਕੀ ਸਰਦੂਲਗੜ੍ਹ ਕੀ ਕਈ ਜੋ ਹੋਟ ਸਪੋਟਸ ਹੈ, ਤੋ ਉਨਮੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਗਤਾ ਕਿ ਕੋਈ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉਸਮੇ ਕੋਈ ਅਪਗ੍ਰੇਡੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੋ ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਜੈਸਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਲਾਇਆ ਹੈ ਪੋਲੂਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਕੇ ਆਫਿਸਰਸ ਨੇ, ਕਿ ਹਮਨੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਕਾ ਟਾਈਮ ਇਨ ਲੋਕੋ ਕੋ ਦੀਆ ਹੈ, ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਹਮ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੇਂਗੇ ਪਰਸਨਲੀ, ਔਰ ਅਗਰ ਉਸਮੇ ਕੋਈ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਸੈਂਪਲਿੰਗ ਕਰਾਏਂਗੇ ਸੈਂਟਰ ਪੋਲੂਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਸੇ, ਔਰ ਲਗਾ ਉਸਮੇ ਕਿ ਕੁਛ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਲਾ ਪਾਣੀ, ਬਲੈਕ ਪਾਣੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜ਼ਹਿਰ ਔਰ ਇੰਜੂਰੀਅਸ ਟੂ ਹੈਲਥ। ਲੋਕੋ ਨੇ ਕੰਪਲੇਂਟ ਵੀ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਨਰਲੀ ਇਲਾਕੇ ਮੇਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ, ਕੈਂਸਰ ਕਾ ਵੀ ਬੜੀ ਗਾਵਾਂ ਉਹਨੇ ਹਮੇਂ ਬਤਾਇਆ, ਮੈਟਰ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਸੀਰੀਅਸ, ਇਟ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਟੈਕਲਡ ਵਿਦ ਵੈਰੀ ਸਟਰਨ ਹੈਂਡ ਆਈ ਵਿਲ ਸੇ। ਸਰ, ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਉਸਕੇ ਲਈ, ਹਮ ਅਬ ਇਸਕੋ ਐਨਜੀਟੀ ਜੋ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਜੋ ਉਸਕੋ ਅਬਾਈਡ ਬਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਹਮਾਰੀ ਮੋਨੀਟਰਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਇਸੀ ਲਈ ਬਣੀ ਹੈ, ਉਸਕੋ ਜਜ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿ ਕਾਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਿਸਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰਕੇ ਉਸਮੇ ਫਿਰ ਹਮ ਐਕਸ਼ਨ ਲੇਂਗੇ। ਬਾਬਾ ਸੀਚੇਵਾਲ ਜੈਸੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਜਿਸਕੇ ਪਾਸ ਕੋਈ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਪੈਰਾਫਰਨੇਲੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਲੈਬੋਰਟਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਕਾਮ ਹਮੇ ਇਤਨੇ ਅੱਛੇ ਲਗੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਜੀ ਕਿਤਨਾ ਅੱਛਾ ਸਿਸਟਮ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਚਾਹ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਕਾਮ ਕਰਨੇ ਕੀ, ਵਿਲ ਪਾਵਰ, ਇੱਛਾ ਸ਼ਕਤੀ ਜਬ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ ਤੋ ਐਸਾ ਮਾਲੂਮ ਪੜਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬੜੇ ਕੈਜੂਅਲ ਵੇ ਮੇਂ ਹਮ ਇਸਕੋ ਸੈਂਸਿਟਿਵਿਟੀ ਟੁਵਰਡਸ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਪੋਲੂਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਹੈ। ਤੋ ਅਬ ਹਮ 10 ਤਾਰੀਖ ਕੀ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਉਸਮੇ ਵੀ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਡਿਸਕਸ ਕਰੇਂਗੇ, ਬਟ ਐਨੀ ਹਾਓ ਇੱਕਦਮ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਤਨੇ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਹੈ ਕਿ ਇਸਕੋ ਬਹੁਤ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ
बेशक ना कर पाए पर लेकिन धीरे धीरे कुछ तो इम्प्रूवमेंट हो। हर महीने अब हम इसको मॉनिटरिंग करेंगे और हर महीने की रिपोर्ट इस पर उसको एग्जामिन करेंगे, उसके मुताबिक कार्रवाई। उम्मीद है कि जो उन्होंने अपना एक संकल्प डिटर्मिनेशन दोहराया काम करने का, लगता है कि इसमें आई होप एंड ट्रस्ट दैट इन नियर फ्यूचर विल बी एबल टू शो रिजल्ट्स, कुछ परिणाम कुछ सामने आएंगे और ऐसा मॉनिटरिंग कमेटी को हमारी फॉर्मर चीफ सेक्रेटरी हैं अग्रवाल साहब, अब्बा सचिवाल, अब ये डॉक्टर बाबूराम, और भी कोई ऐसे सज्जन अगर कोई आप हमें बताएंगे, पता लगेगा कि जो डेडिकेटेड हैं इस इशू के, उनको भी इन्वॉल्व करेंगे। डीसी साहब भी हमारे साथ थे कोटले के और नवाशहर के, उनको उनका भी हमने देखा, एसटीपी बहुत अच्छा नवाशहर में बड़ा, वहाँ का काम हमें बहुत सली बख्श अच्छा लगा देख के, और वो चलता रहे, इम्प्रूवमेंट होती रहनी चाहिए। सर पिछले समय में जुर्माने भी किए गए फैक्ट्रियों को, अगर सुधार नहीं आता तो क्या स्ट्रिक्ट कदम उठाए जाएंगे? वो तो बताएंगे, आपको पता लग जाएगा जो भी होगा उस वक्त, जो क्या कदम उठाएंगे और क्या होगा वो सामने आ जाएगा आपके। पर अभी हमने थोड़ा टाइम दिया है कि इम्प्रूवमेंट करने का, और फैक्ट्रियों की वो इंस्पेक्शन करे, एट रैंडम हम भी जाएंगे अपनी देखेंगे स्पॉट पे जाके। अभी हमारी फर्स्ट विजिट थी इधर इस इलाके में, तो नेक्स्ट विजिट तक हमें उम्मीद है कि इम्प्रूवमेंट मिलेगी, अगर नहीं हुआ तो फिर उसमें पीछे भी 50 करोड़ रुपये फाइन हुआ है, वो इसीलिए कि उसमें हमारा काम ठीक नहीं था, उसमें ब्यास में वो एक पोल्यूटेड वाटर गया, उसमें जीव जंतु मछलियाँ इतनी मर गई, उसका एक एक्वेटिक लाइफ जो है उसको बड़ा नुकसान हुआ, और आगे भी अगर कोई ऐसा होगा तो ये और भी एनजीटी बड़ी सख्त है इसके ऊपर। सर क्या पंजाब सरकार ने 50 करोड़ का जुर्माना अदा कर दिया आपको? अरे वो गए हैं, उन्होंने कहा जी हम अपील नहीं करेंगे, ऐसा एश्योरेंस दी है एनजीटी को कि हम आगे से ऐसी उसको सुधार होगा उसमें, और वो तो जमा कराना पड़ेगा ही, शायद करा भी दिया होगा, उन्होंने कहा जी हम जमा कराएंगे, हम अपील नहीं करते। वो तो वो सारा इन्वायरमेंटल इश्यूज़ के ऊपर ही वो खर्चा किया जाएगा, और भी अगर कहीं ऐसा होगा ये हम इन्वायरमेंटल डैमेजेस कंपनसेशन असेस करवा के इसके ऊपर, जहाँ कहीं भी ऐसा जिस इंडस्ट्री पर जिस फैक्ट्री वाले पर कहीं ऐसा हमें मिलेगा तो उस पर इन्वायरमेंटल डैमेज। 50 करोड़ का जुर्माना जो उस पर अपील नहीं करी, इसका मतलब पंजाब सरकार मान रही है कि कमियां हैं। वो तो है ही, वो फिर उस पर क्या क्या कदम उठाए जाएंगे, क्या जमा करेंगे, फिर वो पैसा नहीं, पोल्यूशन को लेकर क्या कदम होगा एनजीटी का, जगह नहीं रुकता है उसके लिए जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है वो भी प्रोसिक्यूट होकर उसको भी अंदर किया जा सकता है, इसमें ऐसी पावर्स हैं जो इस अथॉरिटीज़ हैं, अगर उनकी रिपोर्ट ये होती है कि ये काम ठीक नहीं करे, उसका जो हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट है या तो वो प्रूव करेगा कि जी नहीं हमारी गलती नहीं है, उसको मौका दिया जाएगा, नहीं वो अगर लगा कि कुछ भी काम नहीं कर रहे हैं और ये सारी कॉन्स्पायरेसी है, मिले हुए हैं आपस में, क्राइमेंस है बिटवीन द इंडस्ट्रियलिस्ट एंड द अथॉरिटीज़, तो हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल है उसमें, तो ही कैन बी प्रोसिक्यूटेड एंड सेंट बिहाइंड द बार्स। एट द कॉस्ट ऑफ हेल्थ एंड एनवायरनमेंट, जो सबसे बड़ी बात है आज इस देश के लिए, जल और वायु अगर हम शुद्ध नहीं दे सकते तो और क्या देंगे इसको, इसके लिए ऑनरेबल एनजीटी ने बड़े सख्त कदम उठाए, और ऊपर सुप्रीम कोर्ट भी
अभी स्कोडा कंपनी के ऊपर 500 करोड़ रुपया फाइन किया है। स्कोडा की जो कारें हैं ये बड़ी बड़ी जो दिखती हैं, ये ऐसा वो एमिनेट करती हैं उसमें कि वो इतना इंजूरियस टू हेल्थ है, उसका प्रूव हो गया अमेरिका के अंदर, और वहाँ पर 24,000 करोड़ रुपया डॉलर उनके ऊपर फाइन किया है। तो जब उस चीज़ का यहाँ इंडिया में पता लगा और वो रिजल्ट सामने आया, तो 500 करोड़ रुपया इन स्कोडा कार वालों के ऊपर, कंपनी के ऊपर किया है। उन्होंने अपील किया सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने कहा पहले 100 करोड़ रुपये जमा कराओ, फिर सुनेंगे तुम्हारी क्या बात है। अब इतनी सख्ती है, अब जब सरकारें कुछ नहीं करेंगी तो कोर्टें तो सख्त होंगी। सिचेवाल मॉडल तो बड़ा ये तो, बल्कि मैं हिमाचल में, हरियाणा में जाऊंगा, उनको लोगों को कहूंगा जाओ जाइए देखिए, उस बाबा जैसे बढ़िए 2-4 आदमी निकालिए ऐसे जो वहाँ भी काम करें। 100 गांव के अंदर ही उन्होंने, किसी गांव के अंदर नाली नज़र नहीं आई, ड्रेन ही नहीं है, कहीं पानी नहीं है गली में, कहीं सूखा, ना मच्छर होंगे, ना कीचड़ होगा, ना बीमारियाँ, इतना एक ज़बरदस्त इन्होंने बिना ये, तो मैं कहता हूँ तो चीफ इंजीनियर से भी एक इंजीनियर इन चीफ थोड़ा थोड़ा हाथ अभी तो हमेशा आसबंद ही रहने, क्योंकि आसबंद रहन दे नाल ही कोई हो सकता, क्योंकि हम नैशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने जी कमेटी का विस्तार किया जिद साहब चीफ सैकटरी जे रह चुके पंजाब के उन्होंने शामिल किया, आईएएस अधिकारी अपने सतीश चंद्रा जी, बाबू राम जी, ये सारे का मकसद एक ही है कि जरा गंदे पानी पै रहा गैर कानूनी गैर संविधानक ये रुकने चाहिए है, क्योंकि ये बहुत व्डा नुकसान हो रहा, धरती हेठले पानी गंदे हो रहे हैं, फिर कला सिंह ड्रेन दे विच दी ई ग्रेड पानी बग रहा, चिट्टी वेई ई ग्रेड पानी बग रहा, बुढ़े नाले ई ग्रेड पानी बग रहा, यही पानी धरती थले रिचार्ज हो गया। उन्हें जोड़े सैंपल लाए थे उन्होंने क्रोमियम निकल हैवी मैटल जोड़े है वो पानी के आए हैं, ये सारा कुछ मनुखी सेहत वास्ते, जलचर जीव का दरिया सतलुज के पहले खत्म हो चुके हैं। तो अज कल भी इन्होंने नवांशहर देखिया, अज कला सिंह ड्रेन, सीचेवाल मॉडल, सीचेवाल देखिया, चंडीगढ़ महल्ले का जो ट्रीटमेंट प्लांट देखिया, फिर सुल्तानपुर का पानी जो ट्रीट होकर खेती में लगता, ये सारे जोड़े है इन्होंने विजिट की है। तो आने वाले समय के जी है हर महीने की जी है मोनीटरिंग होगी, तो जी यदि रिपोर्ट होगी फिर नैशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल भेजी जाऊगी, वास्ते फैसला नैशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की लेंदा की करता वास्ते, आने वाले समय के रिजल्ट जरूर आएंगे, क्योंकि जो जज साहब आ दस उन्होंने साफ दस दिता कि एक महीने में फिर असी सैंपल भी लवेंगे, तो जी है सारे देखा भी जेकर आउटपुट जी नहीं आऊगी ऑफिसर की उन्हें उत्ते भी जी है कार्रवाई। गुरप्यारे पानी के साडे जिन्हें भी कुदरती स्रोत है ने उन्होंने जहर आए दिन मिलाया जा रहा है, कुछ फैक्ट्रिया वालों मिलाया जा रहा है, कुछ आम आवाम आप उस दे विच बहुत सारिया चीज़ा अजिहिया मिला दें जिसनों असी कह तो दें कि विसर्जन कर रहे हैं, पर वह पानी के जहर घोलन का ही काम करती ने। इस करके सानू सारे सुचेत होना चाहिए, फिर गल चाहे किसी फैक्ट्री की हो आम कोई प्राइवेट कंपनी की, जेकर कोई भी कुदरती जल स्रोतों के जहर मिलाने की कोशिश करता है या धरती के हेठले पानी गंधला करने की कोशिश करता है तो उसके उत्ते कड़ी तो कड़ी कार्रवाई करनी पड़ती है।
ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨਾਗਰਿਕ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਡਾ ਵਾਤਾਵਰਨ ਦੂਸ਼ਿਤ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਪਨੀਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰ ਸਕਣ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਬਚੀਆਂ ਰਹਿ ਸਕਣ। ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਇਸ ਮਸਲੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ? ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਨੀਚੇ ਕਮੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣਾ। ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ। ਕਪੂਰਥਲਾ ਤੋਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਅਖੰਡ ਬਾਣੀ ਵਾਸਤੇ ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੀ ਹਰ ਗਤੀਵਿਧੀ ਅਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਅਖੰਡ ਬਾਣੀ, ਅਤੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਬੈਲ ਨੂੰ ਰਿੰਗ ਕਰੋ।